देख जली अफसोस की आग, जख्म के ईंधन पे घटती याद, बढ़ते दर्द की राखा गल्या। सब श्यामी आखी फिर भी बोला एक शख्स रव है, सिर्फ काश और आशा गल्या। मुड़ और लखा रहा मेरे रब, कोई किसी की सफा में सिर्फ जिंदा है इन अटकती सासा गल्या। छोड़ का मंजिल भटका एक मुसाफिर, दूजे दिल ने दिल तय लागना छोड़ा। एक न अपने शौक को रैब गवाए, और देख एक न अपना सवरना छोड़ा। किसी खास का जाना होया तो आगे दो बात मने भी न मनने के लिखा है कदे। चैट करते बखत फोन की स्क्रीन पर पड़ता सू, मखारे देखा है कदे। नींद की नीलामी लागे साहब दिला की महफिला में, किसी ने भूल कर सो जाना इतना आसान थोड़ी है। फुक्की जाऊं यादगार पल मेरे पुराने, यो दिल है कोई शमशान थोड़ी है। तूफान सा आया एक मैं देखूं सब तैस नैस कर गया मेरा। इब किस न बताऊं किस तक छुपाऊं, कोई फरमान थोड़ी है। मखारे बिगड़ी हुई इबादता गल्या, घना जी लिया रे बावड़े, इब आदत सुधार लेनी चाहिए। खाली हाथ है इतनी दुआ और अरदासा पाछे भी, साथ मिलेगा राम का न्यू हिम्मत हार लेनी चाहिए। इतना इंतजार नहीं रह पागल, इब एक रात ने खुद के साथ गुजार लेनी चाहिए। मखा एक रात खुद ने खुद के साथ गुजार लेनी चाहिए।